بسم الله النور بسم الله النور بسم الله نور النور بسم الله النور بسم الله النور بسم الله نور النور بسم الله نور على بسم الله نور على نور بسم الله الذي هو مدبر الأمور أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على محمد وآله الطاهرين ولعنة الله على أعدائهم أجمعين ایک درود بھیجو محمد وآل محمد پر. کل ہم نے تقلید کے احکام میں آخری جو گفتگو کی تھی وہ تھی مرجع تقلید کی شرائط کے حوالے سے. اس میں 10 شرطیں مرجع تقلید کی گنوائی گئی تھیں. ان میں سے بعض شرائط کے بارے میں یہ وضاحت دے رہے ہیں. بہتر ہے کہ آپ لوگ اپنی کتاب کھولیں اور اس کو اپنے سامنے رکھیں متن کو. صفحہ نمبر 52 تظاہر 52 آگے صفحہ نمبر 57 تک کل ہم نے پڑھ لیا تھا. 58 آپ لوگوں کی کتاب کے مطابق, یہ اگر دوسری کتاب ہے تو 47 پرانی اور چھپی ہوئی. تو اس میں بعض شرائط کے بارے میں یہاں پر وضاحت دے رہے ہیں کہ مثلا ایک شرط انہوں نے کہا کہ عادل ہو, ساتویں شرط گنوائی تھی. عادل سے مراد ایسا نہیں کہ اس کا نام عادل ہو. عادل سے مراد کیا ہے؟ ایک صفت عدالت, اور وہ اس صفت عدالت کا حامل ہو. یہ صفت عدالت اس کے اندر پائی جاتی ہو. عدالت ایک صفت ہے انسان کی. انسان کے اندر ایک حالت ہے کہ اس حالت کی وجہ سے جب وہ پیدا ہو جاتی ہے انسان کے اندر, تو انسان اس قابل ہو جاتا ہے کہ واجبات کو انجام دیتا ہے, چھوڑتا نہیں ہے, اور محرمات کو یعنی حرام کو ترک کرتا ہے, عمدن انجام نہیں دیتا ہے. یہ یعنی اسی صفت کی وجہ سے انسان اپنے اندر تقوی کی صلاحیت جو ہوتی ہے, تقوی کی صفت ہوتی ہے, اس کو برقرار رکھتا ہے. یہ صفت عدالت ہے. اور عادل وہ شخص ہے کہ جس کے اندر یہ صفت پائی جاتی ہے, یعنی تقوی و پرہیزگاری اس صفت کی وجہ سے وہ انجام دیتا ہے, اور عمدن گناہ کا مرتکب نہیں ہوتا ہے, جان بوجھ کر کوئی گناہ کا ارتکاب نہیں کرتا ہے کسی گناہ کا. نام کیا؟ نام کیا آپ کا؟ حیدر. عدالت کا استظہار یعنی عدالت کا معیار کیا ہے؟ کس طرح سے ہمیں معلوم ہوگا کہ فلاں شخص عادل ہے؟ تو اس کے لیے ضروری نہیں ہے کہ ہم عدالت کی شرط کے لیے کسی شخص کی زندگی میں کوئی کیمرہ لگا کر رکھیں اور ہم دیکھیں اپنی زندگی میں اکیلے میں کیا کرتا ہے, اس کا اپنے گھر والوں کے ساتھ رویہ کس طرح کا ہے, اور کس طرح سے کھاتا پیتا ہے, اور یہ سب کچھ ہم دیکھنا شروع کرتے ہیں. نہیں, عدالت کے لیے وہ ظاہری طور پر جو نظر آ رہا ہے اس کا چلنا پھرنا, اٹھنا بیٹھنا, لوگوں سے میل جول, اس کے اندر جھوٹ نہیں کہتا مثلا, غیبتیں نہیں کرتا ہے, تہمت نہیں لگاتا ہے, اتنی احتیاط کرتا ہے اپنی باتوں کے اندر مثلا, یہ سب چیزیں کافی ہیں کسی کی عدالت کو پرکھنے کے لیے. یہ بات اپنے لیے اس بات کا اظہار کرنے کے لیے کہ مثلا ہمارے لیے ظاہر ہو سکے کہ فلاں شخص عادل ہے یا نہیں ہے. ضروری نہیں کہ جا کر اس کے لیے اس کے ماں باپ سے پوچھا بھائی آپ کا بیٹا مثلا کیا روٹین ہے ان کا, کیا کرتے ہیں, اٹھ کر صبح کتنے بجے اٹھتے ہیں, نماز فجر اول اس میں پڑھتے نہیں پڑھتے ہیں, نماز شب پڑھتے نہیں پڑھتے ہیں مثلا, اس سے آپ کو عدالت کا پتہ لینا ہی. یہ ظاہری جو انسان کا زندگی گزارنے کا طریقہ ہے یہ کافی ہے انسان کے لیے عدالت کے ظاہر ہونے کے لیے. وسواس کی حد تک مبتلا ہونے کی ضرورت نہیں ہے اس کے اندر. بعض لوگ وسواسی ہوتے ہیں, ان کے ذہن میں وسواس آتے رہتے ہیں, پتہ نہیں عادل ہوگا نہیں ہوگا, میں اس کی وجہ نماز پڑھوں نہیں پڑھوں مثلا. اب وہ اس ان وسواسوں کی وجہ سے نماز جماعت ہو رہی ہے, نماز جماعت میں کھڑا نہیں ہو رہا, کیوں مجھے پتہ نہیں ہے نماز امام جماعت جو عادل ہے نہیں ہے. بھائی ظاہری طور پر سب سے اچھے طریقے سے ملتا ہے عادل انسان کو, کافی ہے
नहीं मुझे क्या पता ये नमाज शब पढ़ता नहीं पढ़ता, मुझे क्या पता नमाज फजर पढ़ता नहीं पढ़ता, बोले उसमें तो ये सब वसवासी होने की जरूरत नहीं है। सही। एक और शर्त जो इन्होंने जिक्र की वो था मुश्तहिद होना। मुश्तहिद होना यानी क्या? यानी अहकाम फ़िक़ही अहकाम शरई का इस्तेमाल कर सके, अदल्ला शरई यानी शरई दलीलों के ज़रिए से, शरई दलीलों के ज़रिए से हुक्म शरई का इस्तेमाल कर सके, उन्हें निकाल सके, इस्तखराज कर सके, इस्तेहाद कर सके मुश्तहिद। इस्तेहाद खुद दो तरह का है, यानी मुश्तहिद दो तरह का, इस्तेहाद दो तरह का नहीं, मुश्तहिद दो तरह का है। हमारी जो फ़िक़ है वो फ़िक़ जो कि तौज़ुल मसाइल में जिसके मसाइल लिखे हुए होते हैं, आप देखिए उसके अहकाम शुरू होते हैं तहारत से। पहला बाब लिखा होगा तहारत, सही है, तकलीद के बाद तहारत से शुरू होते हैं मसाइल, और आखिरी बाब जो होता है वो होता है दियात का, दियत। बीच में नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुम्स, अनमारूफ, नहीं अनमुनकर, निकाह, तलाक और इजारा, रहन, इस तरह की, और मुजारबा, और पता नहीं कितने अबाब फ़िक़ के 51 बाब बनते हैं टोटल। ये टोटल 51 बाब अगर कोई फ़कीह मुश्तहिद मुफ्ती इस इज्तिहाद के मलके में, इस इज्तिहाद की सलाहियत में, इसको यानी ये इज्तिहाद की सलाहियत इस हद तक हासिल हो जाए कि ये तमाम के तमाम अबाब फ़िक़ी के अंदर, ये फ़िक़ के जो 51 बाब हैं इनके अंदर इज्तिहाद कर सके, हुक्म शरई का इस्तेमाल कर सके, तो ये मुश्तहिद मुश्तहिद मुतलक कहलाता है। इस्तलाह टर्म सही है, मुश्तहिद मुतलक ये आदमी। इसके मुकाबले में कौन सा मुश्तहिद होता है? इसके मुकाबले में वो मुश्तहिद है कि जो मुश्तहिद मुतलक नहीं है। मुश्तहिद मुतलक नहीं है यानी क्या? यानी फ़िक़ के तमाम 51 बाबों के अंदर जो है वो इज्तिहाद नहीं कर सकता, उसने उसकी प्रैक्टिस नहीं की मसलन, बल्कि उसने इज्तिहाद फ़िक़ के बाज़ अबाब के अंदर किया है। फ़िक़ के ये जो 51 बाब हैं इनको डिवाइड किया जाता है इबादत और मामलात में। इबादत में तमाम की तमाम वो इबादतें यानी वो तमाम अफ़ाल आते हैं जिनमें कस्दे कुर्बत शर्त है, जैसे कि मैंने अभी आपके सामने शुरू में नाम लिया, नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात, खुम्स, ज़कात, इन सब के अंदर क्या है तहारत वगैरह, इसके अंदर क्या है कस्दे कुर्बत शर्त है। नमाज कोई बग़ैर कस्दे कुर्बत के अगर अंजाम दे तो नमाज उसकी कबूल नहीं है। वज़ू अगर कोई बग़ैर कस्दे कुर्बत के अंजाम दे तो वज़ू उसका कबूल नहीं है, वज़ू सही नहीं है उसका, रिया की खातिर अंजाम दे रहा है हर वक्त घर में, वैसे ही मतलब उसको महसूस हुआ उसको वज़ू नहीं है, खड़ा हुआ सबके सामने अल्लाह बिस्मिल्लाह रहमान और वज़ू अड़ना शुरू सबके सामने घर वालों के दरमियान आकर आखिर में, और सब देख रहे हैं माशाल्लाह से बावजूद रहते हैं मौसूफ़, उनकी नीयत भी आई है कि सब देखें मुझे, कुर्बतान अल्लाह की नीयत नहीं है मसलन, सही है। तो जिन अफ़आल में कस्दे कुर्बत की नीयत है उनको कहा जाता है इबादत। जिन अफ़आल में कस्दे कुर्बत की नीयत शर्त नहीं है उनको कहा जाता है मामलात, जैसे कि ख़रीद व फरोख्त अंजाम देना, जैसे कि ख़रीद व फरोख्त अंजाम देना, ये जो कुछ भी जितने भी इतने अफ़आल हैं, जितने भी ये सारे अफ़आल हैं, ये तमाम के तमाम मामलात के अंदर हैं। मुमकिन है एक शख्स उसने इज्तिहाद की प्रैक्टिस की हो, इज्तिहाद की प्रैक्टिस की यानी क्या, यानी हुक्म फ़िक़ी हुक्म शरई निकालने की, शरई दलीलों में से निकालने की उसने प्रैक्टिस की हो, लेकिन सिर्फ़ और सिर्फ इबादत के बाब अबाब के अंदर, नमाज के अंदर उसने काम किया, सलात बाब सलात के अंदर, बाब नमाज के अंदर उसने रवायात को देखा है, आयात को देखा है, दीगर दलीलों को देखा है, सिर्फ उसी के अंदर उसने काम किया है। ये क्या हो गया? ये हो गया मुश्तहिद मुतजज्जी, यानी एक जुज़ के अंदर फ़िक़ के वो मुश्तहिद है, मुश्तहिद मुतलक नहीं है बल्कि मुश्तहिद मुतजज्जी है। जो मुश्तहिद मुतलक है अगर वो जानू शरायत है, यानी तमाम इज़ाम इज्तिहाद के अलावा बकिया 9 शर्तें उसके अंदर मौजूद हैं, तो मर्जियत की सलाहियत रखता है, यानी दूसरे लोग उसकी तकलीद कर सकते हैं, उसका फतवा अपने लिए भी हुज्जत है, हुज्जत यानी दलील है इमाम के सामने। मसलन इमाम अगर अकल को अगर उससे पूछें कि तुमने काम क्यों किया, तो वह इमाम से ये कहेगा कि इमाम मैंने मौला इज्तिहाद का दर्स मैंने पढ़ा था
आखिर में मैं इस मरतबे तक पहुँच गया था, इस मरहले तक पहुँच गया था कि मैं हुक्म शरी निकाल सकूँ। तो क्योंकि मैं इस मरहले तक पहुँच गया था, मैंने वो तमाम के तमाम दलीलों को इस्तेमाल किया, उनके ज़रिए से मैंने ये हुक्म निकाला, इसलिए मैंने फ़लाँ हुक्म पर अमल किया, मैंने फ़लाँ फतवा दिया। जिस तरह से उसका इज्तिहाद, उसका फतवा उसके अपने लिए हुज्जत है, दीगर आवाम जो कि उसकी तकलीद कर रहे हैं उनके ऊपर भी हुज्जत है। सही, मुज्तहिद मुतजज्जी का फतवा भी इसी तरह से, अगर किसी ने इज्तिहाद के इब्तदाई मराहिल में उसने मसलन नमाज के अंदर फतवे निकालना शुरू किए, हुक्म शरी निकालना शुरू किया, उसका फतवा उसके अपने लिए हुज्जत है। नमाज के बाब में वो किसी और की तकलीद नहीं कर सकता, बाकी अब बाब में कर रहा होगा। नमाज के बाब में उसने इतनी प्रैक्टिस की फतवे निकालने की, इज्तिहाद की इतनी प्रैक्टिस की कि वो मसलन बिलफर्ज मैं आपके सामने अर्ज कर रहा हूँ कि वो तमाम मराज तकलीद से नमाज के बाब में फतवा देने में आलम हो गया। ठीक है, अगर कोई मुज्तहिद मुतजज्जी कुछ ख़ास अबवाब के अंदर या एक ख़ास बाब के अंदर आलमियत पैदा कर ले, मुज्तहिद जामे शरायत हो, तो उसकी उस बाब के अंदर तकलीद की जा सकती है। ठीक है, सही है। और जिस तरह से इसका अपना फतवा मुज्तहिद मुतजज्जी का अपने लिए हुज्जत है, दलील है, इसी तरह से दीगर आवाम के लिए भी क्या है, दलील और हुज्जत है। अलबत्ता मुज्तहिद मुतजज्जी के लिए फतवा उलमा का यह है कि उसकी तकलीद एहतियात मुस्तहब यह है कि तर्क की जाए, उसकी तकलीद ना की जाए, एहतियात मुस्तहब है। यानी अगर आदमी फतवा यह है कि मुज्तहिद मुतजज्जी की भी तकलीद की जा सकती है, लेकिन उसमें भी बेहतर यह है कि उसकी तकलीद को तर्क कर दिया जाए, यानी तकलीद सिर्फ़ और सिर्फ ऐसे मुज्तहिद की जाए जो कि मुज्तहिद मुतलक हो। सही है, बात वाज़े। आलमियत की शर्त बयान हुई थी, आलमियत के माने क्या बताया आप लोगों ने कल? आलम यानी सबसे ज़्यादा इल्म रखने वाला, सबसे ज़्यादा इल्म रखने वाला यानी क्या? सब में यानी किन में? मुज्तहिदीन में, तमाम मुज्तहिदीन में सबसे ज़्यादा इल्म रखता हूँ इज्तिहाद के हवाले से। यानी ये तमाम मुज्तहिदीन के दरमियान इसको ज़्यादा प्रैक्टिस हो इज्तिहाद की, हुक्म शरी निकालने की, ये तमाम दलीलों को ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल कर सकता हो तमाम फुकहा और मुज्तहिदीन के दरमियान। जब किसी के अंदर ये सलाहियत होगी तो वो कहलाएगा आलम। सही है, क्यों आलम की तकलीद की जाए? अगर कोई सवाल है तो पूछ लें। मुज्तहिद जामे शरायत के अंदर एक शर्त यह थी कि आलम हो। क्यों आलम हो? क्योंकि आपके सामने जैसे शुरू में ये बात तकलीद के बाद में अर्ज की थी कि उकला का तरीक़ाकार यही है, जो जिस फन का माहिर होता है उसकी तरफ रुजू किया जाता है, जो जितना ज़्यादा माहिर होता है कोशिश की जाती है उसी की तरफ रुजू किया जाए जो सबसे ज़्यादा माहिर हो। सही है, उकला का भी तरीक़ाकार यही है और अक्ल भी यही हुक्म करती है। सही है, आपको अगर कोई मुश्किल है तो आगे आ जाए, वरना मेरे सामने आकर बैठ जाए। आलमीत की शर्त लगाई गई है वो एहतियात वाजिब की बुनियाद पर है, और आलम की तकलीद कहाँ पर वाजिब होगी? वहाँ पर कि जहाँ पर आलम और गैर आलम के फतावा में इख्तलाफ हो। बहुत कॉमन सी बात है, नॉर्मल सी बात है, ये कॉमन सेंस की बात है। अगर तमाम फुकहा के फतवे एक जैसे हैं तो वहाँ पर तो आलमीत की वो शर्त ही नहीं, आप जिसकी जाए तकलीद कर लें। अगर आलम और गैर आलम के फतवों में इख्तलाफ हो तो वहाँ पर ज़रूरी है कि आलम की तरफ रुजू किया जाए, वरना तो सब आलम के साथ मुश्तरक हैं तमाम जगहों पर। ठीक है, इसके अलावा
मुझे पता चला कि फलां साहब फलां मर्जा तमीज वो आलम है, लेकिन मेरे जहन में ये एहतमाल आया कि हो सकता है ये शख्स आलम ना हो। सिर्फ एहतमाल आया मेरे जहन में, यकीन की हद तक नहीं पहुँचा हूँ मैं, एहतमाल आया कि मुमकिन है मैंने फ़लाँ साहब को जो मैंने तशरीस दी है या मुझे बताया गया है कि मसलन एक्स फ़लाँ साहब जो हैं ये मर्जा तकलीद हैं, ये आलम है, मेरे जहन में ख्याल आया, ये एहतमाल आया कि मुमकिन है कि इनसे आला कोई और आलम मौजूद हो। आया सिर्फ ये एहतमाल आना ये सबब बन सकता है कि मैं गैर आलम की तरफ इसके अलावा किसी दूसरे की तरफ रुजू कर लूँ और उसकी तकलीद में चले जाऊँ, उसकी तकलीद मेरे ऊपर वाजिब हो जाए, नहीं बनेगा। सिर्फ एहतमाल इस चीज़ का सबब नहीं बनेगा जब तक मुझे यकीन हासिल ना हो जाए कि इस शख्स से दूसरा आलम शख्स जो है, दूसरा शख्स जो है वो आलम है और मौजूद है, आलमियत रखता है। जब तक यकीन ना हो जाए इस बात का तब तक इस शख्स की तकलीफ को मैं नहीं छोड़ सकता, सही है? यहाँ तक बात वाज़े, बिल्कुल बात वाज़े। मर्ज़ तकलीद की शराइत के बारे में कुछ नुकात, जो शराइत ज़िक्र की थी 10 शर्तें, उसमें कहीं पर भी ये नहीं था कि मसलन मर्ज़ तकलीद के लिए ज़रूरी है कि उसने तौज़ुल मसाइल छापी हो, कहीं था ये नहीं। इसलिए कोई शख्स मुमकिन है कि उसने मर्जियत के मकाम को ना संभाला हो, यानी मशहूर ना हुआ हो कि मर्ज़ तकलीद है। बिलफर्ज मैं अपने बारे में बात करूं, मैं गए ईरान, मैंने जाकर देखा कि जो मराज तकलीद मारूफ हैं वो 6-7-8 लोग हैं मसलन, जितने भी हैं, लेकिन एक ऐसा शख्स मुझे हॉस्टल में कुम में नज़र आया कि जो इन तमाम शराइत का हामिल है, मर्द है, आकिल है, बालिग है, हलालज़ादा है, मुश्तैद है, दुनिया की रगबत उसके अंदर नहीं है और बाकी तमाम शराइत उसके अंदर मौजूद हैं, सही है, फिक्र के तमाम अफवाद में मुश्तैद है। उसने मर्जियत का ओहदा और मनसब अभी तक नहीं संभाला है, तौज़ुल मसाइल उसकी बाजार में मौजूद नहीं है, लेकिन मुझे यकीन हो गया कि यह आलम है, सही है। अगर मुझे किसी ऐसे शख्स के बारे में यकीन हो जाए कि वो आलम है, यानी मुश्तैद है, जामे शरायत है, गरचे उसकी तौज़ुल मसाइल बाजार में मौजूद ना हो, गरचे उसने मकाम मर्जियत को ना संभाला हो, उसकी तकलीद मेरे ऊपर वाजिब है, सही है? सवाल पूछेंगे, मसलन मैं आपको एक मिसाल दूँ, कुछ अर्से पहले तक हो सकता है आपने नाम सुना हो आयतुल्लाह रुज़मस जवादी आमोली का, नाम सुना है उन्होंने, मुफस्सिर भी हैं, फ़लसफ़ी भी हैं। आयतुल्लाह रुज़मस जवादी आमोली मसलन आज से 7-8 साल पहले आगा की मर्जियत मर्जा तकलीद के नाम से पहचाने नहीं जाते थे वो, ठीक है। कुछ साल के बाद मतलब कुछ लोगों को यकीन हो गया कि भाई ये आदमी, ये साहब जो है ये आलम है, अब उनके लिए ज़रूरी है कि इनकी तकलीद करें, और इनके फतावा मार्केट में मौजूद नहीं है तौज़ुल मसाइल की सूरत में कि मिले बाज़ार में तौज़ुल मसाइल मिल जाए तो मसलन इंसान उसको अपने घर में लेकर आ जाए, बहुत आसानी से उनकी तकलीद शुरू कर दे मसाइल के अंदर। तो ऐसी सूरत में क्या होता है, ऐसी सूरत में इस मर्जा तकलीद से, इस शख्स से, इस मुश्तैद से लोग अपने सवाल पूछना शुरू करते हैं, ठीक है। सवाल जब पूछना शुरू करते हैं तो वो मजबूर होता है कि वो फतवा दे आवाम को, अपनी तहकीक करता है, जो सवाल पूछा गया उसके अंदर जाता है रिवायात में, कुरान की आयात में, दीगर दलीलों में जाकर ढूंढता है इस सवाल का जवाब क्या है। सवाल का जवाब जब वो ढूंढ कर लेकर आता है तो होता है उसका फतवा, और वो देता है फतवा, वो बन जाता है मुफ्ती, सही है। ये मुफ्ती शुरू में मसलन इसकी आएगी, इस्तफ्तात आएंगे इसके, एक किताब से आएगा छोटा सा, मसलन हज़रत आयतुल्लाह रुज़मस जवादी आमोली की इस्तफ्तात फतावा, उनसे सवालात पूछे गए। कुछ अर्से तक बाद लोगों के साथ इस तरह से होता है कि कुछ वो जब अपनी तौज़ुल मसाइल नहीं देते हैं बाज़ार में, लिख कर नहीं, शाया नहीं करवाते हैं, तो वो इस तरह से फतवे देते हैं। जब देखते हैं कि इस्तफ्तात बढ़ रहे हैं और लोग इनकी तकलीद कर रहे हैं बहुत बड़ी तादाद में, तो फिर वो अपने फतावा को तौज़ुल मसाइल की सूरत में लिख कर उसको नशर करवाते हैं, उसकी इशात करवाते हैं,
वाजे। तो अगर कोई ऐसा शख्स हो कि जिसकी तौजुल मसाइल मार्केट में मौजूद ना हो लेकिन मर्जियत की सलाहियत को रखता है, मुश्तहिद जाम शरायत है, तो उसकी तकलीद ज़रूरी है, चाहे उसकी तौजुल मसाइल मौजूद ना हो, चाहे उसने मकाम मर्जियत को फॉर्मली रस्मी तौर पर उसको ना संभाला हो। ठीक है, मुश्तहिद मर्ज तकलीद का आपका हम मकान होना, हम मस्कन होना, हम वतन होना ज़रूरी नहीं है। मतलब ज़रूरी नहीं है कि अगर मैं पाकिस्तानी हूँ तो मैं किसी पाकिस्तानी मर्ज तकलीद करूँ। ज़रूरी नहीं है अगर कोई शख्स ईरानी है वो तो को किसी ईरानी मर्ज तकलीद की ही तकलीद करे, वो किसी अरब की तकलीद कर सकता है, वो किसी पाकिस्तानी किसी बर सग़ीर के मर्ज तकलीद की तकलीद कर सकता है। इसी तरह अगर कोई अरब है, इराक का है, बहरीन का है, सऊदी अरब का है, किसी और जगह का है, लबनान वगैरह का मुकल्लद मौजूद है, उसके लिए ज़रूरी नहीं है कि वो तकलीद किसी अरब मर्ज तकलीद की करे। अगर उसने वो तमाम शराइत जो कि मुश्तहिद के लिए मुश्तहिद जाम शराइत के लिए जो ज़रूरी हैं, अगर वो शराइत उसको किसी पाकिस्तानी मर्ज तकलीद में नज़र आ गई तो उसके लिए ज़रूरी है कि वो उस पाकिस्तानी मर्ज तकलीद की तकलीद करे। अपने हम वतन मर्ज तकलीद की तकलीद करना ज़रूरी नहीं है, यानी ये कोई मैयार नहीं है कि क्योंकि मैं मसलन पाकिस्तानी हूँ तो मैं किसी पाकिस्तानी की तकलीद करूँ, या क्योंकि मैं मसलन अरब हूँ तो मैं किसी अरब की तकलीद करूँ, या मैं ईरानी हूँ तो ईरानी की तकलीद करूँ। मैयार वही 10 चीज़ें हैं, 10 शर्तें हैं। ठीक है, जो बच्चे बालिग होते हैं उनके लिए मर्ज तकलीद का इंतखाब करना एक मुश्किल अमर होता है, मुश्किल काम होता है, वो नहीं कर सकते हैं। इसमें ज़ाहिर सी बात है कि जैसा आपके सामने पहले जिक्र हुआ था कि उनके जो बड़े हैं, बड़े भाई, बड़ी बहन, वालिद, वालदा, महल्ले के आलिम दीन या और दीगर जो बड़े अफराद हैं इस मामले में जो ज़िम्मेदार हों, वो इसकी रहनुमाई करेंगे। ये उनकी ज़िम्मेदारी है कि इसकी रहनुमाई करें इस बच्चे की, ताकि ये अपने तकलीद की मुश्किल को अपने लिए हल कर सके, मर्ज तकलीद का इंतखाब अपने लिए बआसानी कर सके और सरगर्दानी का शिकार ना हो। आया तकलीद में तबईज़ जायज़ है? आप में से कोई जानता है तकलीद में तबईज़ का मतलब क्या है? तबईज़ बाज से है, बाज कहते हैं ना, बाज लोग आए बाज लोग नहीं आए, सही, बाज दिन क्लास होती है बाज दिन क्लास नहीं होती मसलन, ठीक है, कुछ ये उसी से। तकलीद में तबईज़ यानी क्या? यानी तकलीद के बाज अबवाब में किसी और की तकलीद की जाए, बाज अबवाब में किसी और की तकलीद की जाए, सही है। मसलन मुझे यकीन है, मिसाल के तौर पर कह रहा हूँ कि हज़रत आयतुल्लाह सिस्तानी जो है फ़ज़लुल्लाह, वो इबादात के अंदर आलम है, इबादात में मैंने उनकी तकलीफ शुरू कर दी, ठीक है, मामलात के अंदर मुझे यकीन हो गया कि आयतुल्लाह मकारिम शिराज़ी वो आलम है, मामलात के अंदर मैंने उनकी तकलीफ शुरू कर दी। मुझे पता चला कि मेडिकल के जो मसाइल हैं, मेडिकल से मरबूत जो मसाइल हैं, उसमें आलमियत मसलन आयतुल्लाह खामनाई को हासिल है, इन मसाइल में मैंने आयतुल्लाह खामनाई की तकलीफ शुरू कर दी। मुझे पता चला कि सियासी मसाइल के अंदर आलमियत आयतुल्लाह खामनाई के पास है, आयतुल्लाह सिस्तानी के पास है, जिसके पास भी है, जिसके भी मैं तशख़ीस दे दूँ, उसमें मैंने उसकी तकलीफ शुरू कर दी। बाज़ अवाब में बाज़ का मुकल्लद हूँ, बाज़ अवाब में बाज़ का मुकल्लद हूँ, बाज़ दीगर अवाब में बाज़ का मुकल्लद हूँ, बाज़ दीगर अवाब में बाज़ का मुकल्लद हूँ। एक फ़र्द चार मर्ज़ तकलीद, सही है, लेकिन चार मर्ज़ तकलीद चार मुख्तलिफ कस्म के अवाब के अंदर। आया ये किया जा सकता है नहीं किया सकता? जायज़ है। कैसा किया जाए? वाज़े ऐसा किया जा सकता है, बल्कि
आखिर में बात उन्होंने लिखी कि अगर यकीन हो जाए कि ये इन बाज अब्बाब के अंदर मेरा मर्जा तकलीफ जो है ये फना शख्स जो है ये आलम है, तो एहतियात वाजिब यह कि बाज अब्बाब में उसी मर्जा तकलीफ की जाए। ठीक है, कल आप में से एक साहब ने सवाल किया था क्लास के बाद, अगर कोई शख्स बग़ैर तकलीद के अपने अफ़आल अंजाम देता है, अपने कामों को अंजाम देता है, तो उसके काम सही होंगे या नहीं होंगे, और अगर होंगे तो किस तरह से होंगे, बताएं आप क्या जवाब है इसका। एक और अगर इसको इस बात को कई तरह से बयान किया सकता है कि उसको यकीन हो कि उसने सही अमल किया है, सही है, मसलन मैं ना कुरान की आयत में देखूं ना मैं रिवायत में देखूं, लेकिन मुझे यकीन हो जाए कि मसलन ज़मीन पर लेट कर नमाज पढ़ने से मेरी नमाज अदा हो जाएगी, तो आया ये यकीन किसी काम का है? इसी बात को इस तरह बयान कर सकते हैं जैसे अभी इन्होंने कहा, उसको यकीन हो जाए कि उसने अपनी जिम्मेदारी अदा कर दी है एहतियात पर अमल करते हुए, उसको नहीं पता इस वक्त मेरी जिम्मेदारी है कि मैं खड़े हुआ नमाज पढ़ूँ, बैठ कर नमाज पढ़ूँ, लेट कर नमाज पढ़ूँ, या किस तरह से नमाज पढ़ूँ, तो तीनों तरह नमाज पढ़े हो, अब इसको यकीन हो गया एहतियात पर अमल करते हुए इसकी नमाज सही है, ये एक ही बात है जो आपने की अभी, अलबत्ता इस बयान के साथ। एक दूसरी बात क्या हो सकती है कि इसकी इसके अफ़आल बिल्कुल सही अंजाम पा जाए, वो ये कि चांस उसने जो काम अंजाम दिया है कयामत वाले दिन पता लगे सारे का उसने काम बिल्कुल सही अंजाम दिए थे, लोहे महफूज में ये लिखा होता मुफ्ती जिस काम पर, फकीह मुज्तहिद जिस हुक्म पर इतनी ज़हमत करने के बाद पहुंचता है 30-35 साल इज्तिहाद करने के बाद, और 30-35 साल इज्तिहाद करने के बाद फिर हर मसले के अंदर जाकर वो मसलन कम से कम 12-24-48 घंटे लगाता है, तब वो जाकर किसी एक नतीजे तक पहुंच पाता है, किसी एक हुक्म तक पहुंच पाता है। यह आदमी इत्तेफाक से सारे के सारे काम जो करता था वो सारे के सारे वही काम करता चला जाता है जो कि लोहे महफूज में लिखे हुए थे। ये दूसरा रास्ता है कि इसका चांस बहुत कम है, बिल्कुल उसी तरह से कि जैसे कोई बच्चा टाइपिंग ना जानता हो, आप उसको कंप्यूटर बैठा दें और वो उंगलियाँ मारना शुरू करें, तो आखिर में बहुत इल्मी ज़बरदस्त डॉक्टरेट का मसलन रिसाला निकला है, थीसिस निकला है, इसका चांस कितना है? ये मरमर के मेरे ख्याल में तमाम इंसानों की औरत ज़िंदगी पाले और तब भी बच्चे ये करता रहे तो भी शायद एक आध दफ़ा शायद ऐसा मुमकिन हो, वरना बहुत बईद है इसका अहतमाल। इसी तरह से इसके आदमी के काम जो है वो हकीकत के मुताबिक हों। अब कैसे हो आप वो इत्तेफाक, आप कुछ कह रहे थे लक चांस दो। तीसरा ये कि मसलन बिलफर्ज इसको ये बता दिए कि भाई जैसे हमारे मामूल माशरे में होता है लोगों को उलमा से बदजन किया जाता है, और बदजन जब किया जाता है तो उसमें कहा जाता है कि मसलन ये मुज्तहिद महाराज जो है ना ये इमाम ज़मान का मनसब हथियाना चाहते हैं, सही है उस पर काबिज़ हैं लोग, जो बातें की जाती हैं मामूली ये बातें की जाती हैं, ये काबिज़ हैं उसके ऊपर, और ये जो काम कहते हैं ये दरवाज़े इमाम ज़मान की दुश्मनी में कहते हैं करने को, ये इस तरह से प्रोपेगेंडा किया जाता है, सही है। अभी बिलफर्ज़ हम बिलफर्ज़ मैं आपसे बात कर रहा हूँ सही मान लें कि सारी बातें बिल्कुल सही हैं, सही है, मैं नहीं कह रहा कि सही है, मैं कह रहा हूँ कि हम इसको सही मान लेते हैं बिलफर्ज़ कुछ लम्हों के लिए हम इसको सही ऐसा ही है, मतलब बिलफर्ज इसके इसका ये गुमान सही हो, लेकिन गैबत कुबरा में इसकी बहरहाल जिम्मेदारी कि ये किसी एक मर्ज तकलीद की तकलीद करे नहीं कर रहा, क्यों? क्योंकि इसको इनाद है, इसको बैर हो गया मराज तकलीद से, दुश्मन हो गया मराज तकलीद का, अलेबैत की मोहब्बत में, अहले बैत की मोहब्बत में मराज तकलीद का दुश्मन हो गया, क्योंकि उसको कहा गया भाई ये मराज तकलीद जो है वो अहले बैत के दुश्मन है, सही है, उसको इस तरह बताकर पेश किया गया, उसने अहले बैत के दुश्मन तो मुझे मंजूर ही नहीं है,
कोई फतवा दे या कुछ भी करे, लेकिन इत्तेफाक से महल्ले में एक साहब हैं जो मतलब महल्ले के आलिम हैं, उनसे इसकी बहुत अच्छी जान पहचान है, बातचीत है। वो कहते हैं सारे मौलवी इस तरह के होते हैं, लेकिन ये आदमी जो है मतलब ये बहुत अच्छा है, मैं जानता हूँ इसको। अब कोई भी मुश्किल अगर पेश आती है तो आता है इनके पास, मौलाना साहब बताइए ज़रा इस मामले में क्या करूँ मैं। मैं मतलब शहरी का वक्त मुझे ऐसा लग रहा था कि हो गया और मैं खाता नहीं हुआ और मैं खाता रह गया, और फिर बाद में मुझे पता लगा इस मेरे रोज़े का क्या हो मैं मसलन। सही है, अभी सीधी बात है, अगर किसी का मुकल्लद होता तो जाकर अपने मर्ज़ी तकलीफ का फतवा देखता, लेकिन अपने आप इसने अपने आप को मर्ज़ियत से आज़ाद रखा हुआ है, मतलब तकलीफ से आज़ाद रखा हुआ है कि ये किसी की तकलीफ करे, लेकिन इस आदमी को मानता है ये महल्ले का आलिम-ए-दीन है, ये तकलीफ करता है आलम की, और आलम की ही तकलीद हर एक का फरीदा है, हर एक का वजीफा है ग़ाइबत कुबरा में। तो ये शख्स भी जो है दूसरा शख्स, इसका भी वजीफा यही है, जिम्मेदारी यही है कि ये आलम की तकलीद करे, लेकिन नहीं करता। यानी बोलो तकलीद कर दो, तकलीद नहीं करता मैं, लेकिन जाकर हमने मसाइल किससे पूछता है, इन मौलाना साहब से। ये मौलाना साहब ये खुद तो मुफ्ती नहीं है, मुश्तहिद नहीं है, ये जाकर देखते हैं तौजीन मसाइल खोलते हैं, उसमें फतवा देखते हैं, ख़ुद भी उसी पर अमल करते हैं, और जो उनसे पूछता है उसको भी वही बताते हैं। अब ये सब ये साहब जब इस आलिम दीन के पास आए फतवा पूछने के लिए, यानी मसला पूछने के लिए, फतवा पूछने के लिए तो नहीं, फतवे से तो उनको दुश्मनी है, मसला पूछने के लिए इनके पास आए, इनसे पूछा तो इन्होंने बता दिया कि ना अगर आप गलती से खाते पीते रह गए थे, आपको ख्याल था इस बात का कि आपको फजर का वक्त अगर हो जाए आपको नहीं खाना है, और आपको पता नहीं चल सका, कुछ ही ना मैं अगर गुजरूँ तो मुश्किल नहीं, आप करो सही। इस शख्स ने आलिम दीन ने ये नहीं कहा कि महाराजे का फतवा ही है, अगर ये कहा जाता तो कबूल ही नहीं करता, नहीं आप करो तो सही है। इसने अपनी पूरी ज़िंदगी इसी तरह गुजार दी। अब अगर इसने जितने भी आमाल इस आलिम दीन से पूछकर गुजारे हैं कि ये आलिम दीन आलम के मसाइल इसको बताता था, ये शख्स घर से अपने आप को किसी की तकलीद में तसव्वुर नहीं कर सकता, नहीं मानता, लेकिन इसके आमाल सही है, सही है, वाजे बात। अगर वो आलिम दीन का इंतकाल हो जाए तो किसी और के पास जाएगा, और अगर किसी और के पास नहीं जाता, अपनी मर्ज़ी से ऐसे ही काम अंजाम दे रहा है, तो फिर वही वाली बात आएगी, अगर हकीकत के मुताबिक बाय चांस उसके सारे काम सही हो रहे हैं तो सही है, या अगर एहतियात पर अमल कर रहा है तो सही है, वरना ये कि उसको कोई घर में आके उसके खट डाल के चलाया तो रोज़ाना आज के तुम्हारे मसाइल का हल ही ला, वो आलम के फतावा के मुताबिक मसलन वो समझे कि मसलन मौला इमाम दान ने मेरे पास ये खत रोज़ाना मौला भेज जाते हैं, वो अगर इस पर भी अमल करके सही कर रहा है तो सही है उसके काम में। वो बताने वाला गुनहगार होगा, भी मसला आएगा भी आगे। एक बात जो अहम है वो अगला मसला है, वो क्या कि मुश्तहिद जामे शराइत को किस तरह से पहचाना जाए। मुश्तहिद जामे शराइत अभी तक जो हमने पढ़ा, यानी क्या, यानी वो मुश्तहिद जो उन 10 शर्तों का हामिल हो, वो 10 शर्तें उसके अंदर पाई जाती हों। कैसे पता चलेगा? इत्मीनान हो जाए कल्ब को किसी एक शख्स के बारे में, क्यों मशहूर है मसलन, आप किसी की तकलीफ करते हैं आयतुल्लाह सिस्तानी, आप किस करते हैं आयतुल्लाह सिस्तानी, मौलाना साहब आपकी तकलीफ करते हैं आयतुल्लाह सिस्तानी, आयतुल्लाह सिस्तानी बहुत बड़े मर्जा तकलीफ करते हैं, आयतुल्लाह सिस्तानी नजफ में सबसे बड़ा मर्जा तकलीफ का नाम जो है वो आयतुल्लाह सिस्तानी का नाम है, फला मुल्क के लोग वो भी आयतुल्लाह सिस्तानी की तकलीफ करते हैं, फला मुल्क के लोग वो भी, हमारे शहर के और भी जो दूसरे महलों के लोग हैं वो आयतुल्लाह सिस्तानी, यकीन हो गया कि हाँ आयतुल्लाह सिस्तानी, इत्मीनान हो गया कल्ब को कि हाँ आयतुल्लाह सिस्तानी आलम है, तभी सब लोग इनकी तकलीफ कर रहे हैं, इत्मीनान है कल्बी, दिल को इत्मीनान हो जाए कि फला शख्स है वो आलम है, या मुश्तहिद जामे शराइत है वो काफ़ी है, एक इत्मीनान किसी भी तरह से हासिल हो। दूसरा, माहिर अफराद जो मसलन हौज़ा इल्मिया कुम के पढ़े में, या हौज़ा इल्मिया कुम की नहीं, हौज़ा इल्मिया के पढ़े में, मतलब चाहे नजफ में, चाहे कुम में, चाहे मशहद में, चाहे कहीं और, माहिर हैं फ़िक़्ह उसूल पढ़ लें मसलन, इज्तिहाद के दर्स में जाते हैं, और उनको शनाख्त
वो पहचान सकते हैं कि कौन सा शख्स फिक्ह के अंदर फतवे देने में आलम है। ठीक है, ऐसे दो लोगों की गवाही काफ़ी है। मसलन आपके इलाके में ऐसे दो तीन अफराद मौजूद हैं कम से कम, वरना और भी हैं जो यहाँ पर रहते हैं उलमा, आप उनसे अगर पूछें वो आपको बता देंगे। वो अहले खबरा हैं, खबरा यानी खबीर हैं, खबीर यानी खबर है, उनको माहिर हैं इस काम के, इस बात के, वो बता सकते हैं। उनसे अगर पूछें, दो लोग जिस एक आदमी की ताहिद कर दें, दो आदिल गवाह, आदिल गवाह से मुराद वही है गुनाह अंजाम ना देता हो, वाजिबात को अंजाम देता हो, सही है, वाजिबात को जानबूझ कर तक न करें, गुनाह का जानबूझ कर इरतकाब न करें, ये आदिल गवाह। ऐसे दो लोग गवाही दे दें काफ़ी है। दो तरीके हैं बस कि आपको मालूम हो जाएगा कि कोई शख्स मुश्तहिद जामे शराइत है या नहीं है। एक इत्मीनान कलबी चाहे किसी भी तरह से हासिल हो, दूसरा अहले खबरा की, दो अहले खबरा, दो माहिर अफराद की गवाही। जी जी दो नहीं, दोनों को नहीं मान सकती आप, फिर दो और मजीद लोगों से पूछ रहे हैं। अगर मुसावी है यानी आपने दो और से पूछा, उन दो में भी इसी तरह की सूरत हाल निकली कि कह रहे हैं आयतुल्ला खामनाई, कह रहे हैं आयतुल्ला सिस्तानी, बस यानी आयतुल्ला सिस्तानी और आयतुल्ला खामनाई को दो दो अफराद आलम मानते हैं, यानी दोनों आलमियत में मुसावी हैं, तो जिसकी ज़्यादा तकलीफ कर लें आप, सही है। अगर आलमियत में मुसावी होना ज़ाहिर हो जाए आपके लिए, पता चल जाए कि हाँ दोनों आलमियत में मुसावी हैं। मुश्तहिद का फतवा किस तरह से हासिल किया जाएगा? जी चार तरीकों से, खुद मुश्तहिद से पूछा जाए तो हम तो नहीं पूछ सकते हैं। किसी काबिल इत्मीनान शख्स से सुनाओ, उनकी तौज़ुल मसाइल में देखाओ, तीन, चौथा सुनाओ या पूछाओ, सही है, दो एक आदिल गौस है। ठीक है, जब भी कहा गया कि खुद मुश्तहिद से सुना जाए या मुश्तहिद से पूछा जाए, इसमें एक तरीका कार नहीं लिखा हुआ, वो यह है कि आजकल मराज तकलीफ की वेबसाइट्स मौजूद हैं, वेबसाइट्स पर बाकायदा ईमेल एड्रेस दिए होते हैं, हत्ता बाज़ मराजे के व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं उनके दफ्तरों, यानी ना कोई तो खुद मर्ज तकलीफ व्हाट्सएप पर बैठा जाता है, मर्ज तकलीफ के दफ्तर वालों के व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं, उस पर आप हर वक्त पूछ सकते हैं। ईमेल आपने आज सुबह भेजी, शाम को आपको जवाब आ गया, ये तरीका काबिल इत्मीनान है। हत्ता अब बाज़ मराजे के दफातर जो हैं, दफ्तर जो हैं उनके, अगर आप लिख कर सवाल लेकर जाएँ कागज़ पर, वो लिख कर जवाब नहीं देते, वो कहते हैं आप ईमेल कीजिए, आपको ईमेल का जवाब मिल जाएगा, सही है। या ये कि व्हाट्सएप ग्रुप्स, जैसे मैंने आपको बताया आयतुल्ला मकारिम शिराज़ी के ग्रुप्स जो हैं व्हाट्सएप ग्रुप्स, पूरी दुनिया के अंदर वो एक्टिव हैं उनके दफातर के, आपको मुश्किल पेश आई आप हर वक्त व्हाट्सएप ग्रुप पर, या उनके कोई व्हाट्सएप का कोई नंबर मौजूद है आप उस पर आपने मैसेज किया, आपको वहाँ से जवाब मिल गया। लेकिन हर ऐसा शख्स नहीं, हर वो नंबर नहीं कि जो आपको मिल गया, मतलब ये आयतुल्ला फ़लाँ का व्हाट्सएप दफ्तर का व्हाट्सएप का नंबर है, आपको किसी ने दे दिया, कहीं फॉरवर्ड मैसेज चल रहा था, हो गया उस पर ऐड, और जब भी वो मुश्किल पेश आई उससे पूछना शुरू कर दिया, ये तो फलां का दफ्तर का हुआ है व्हाट्सएप नंबर, नहीं ये नंबर मुस्तनद तरीके से पहुँचाओ। मसलन आप उसकी वेबसाइट खोलें, उस मर्ज़ा तकलीद की वेबसाइट पर लिखे हुए हैं रबते के तरीके, उसमें पी ओ बॉक्स नंबर भी है, ई मेल एड्रेस भी हैं, टेलीग्राम का वो चैनल भी है उनका, इंस्टाग्राम पर कहाँ कहाँ है वो भी है, फेसबुक पर उनके पेज है वहाँ पर भी है, और मसलन व्हाट्सएप पर जो उनके व्हाट्सएप ग्रुप्स हैं व्हाट्सएप पर उनसे रब्ता करने का नंबर है वो भी वहाँ पर लिखा हुआ है। इस तरीके से अगर कोई नंबर या कोई तरीक़ाकार आप तक पहुँचे तो वो मोतबर और मुस्तनद है, उस पर एतमाद किया जा सकता है। वरना कहीं से भी आपने, आप एक साहब जा रहे चलते भैया आपको मालूम है मसलन मकारिम शिराज़ी का व्हाट्सएप नंबर, हाँ हाँ मेरे पास है ये लो, अब वो, और उसके ऊपर आपने बाकायदा सिलसिला शुरू कर दिया और फिर बाद में लेने के देने पड़ गए। बहरहाल यहाँ पर अभी सवाल किसी ने किया था कि इन्होंने सवाल किया था कि मसला किसी ने गलत बता दिया,
साहब आए मेरे पास मसला पूछने के लिए, मैंने मुश्तहिद का फतवा बगैर इसके कि मुझे यकीन होता मैंने बता दिया, और अब इसका गुनाहगार कौन है? जाहिर सी बात है जो बता रहा है वो इसका गुनाहगार है। और जैसे ही इसको ये पता चले कि मैंने मसला गलत बताया था, तो जिस जिसको इसने मसला गलत बताया है उनसे दोबारा रब्ता करके मसले को सही बयान करें कि मसलन पहले मुझसे गलती हो गई थी, मैंने मसला आपको सही नहीं बताया था, सही मसला ये है, ये इसकी शरई जिम्मेदारी है। आखिर में ये दो तीन बातें बयान कर रहे हैं जो तकरीबन शायद पहले बयान हो चुकी हैं। एक बात ये कि बाद अवकात आप देखेंगे मुश्तहिद के फतावा के अंदर लिखा होता है कि फ़लाँ काम जायज़ नहीं है, ये एक ताबीर है कि फ़लाँ काम जायज़ नहीं है। दूसरी ताबीर जो उसके लिए इस्तेमाल होती है वो ये कि फ़लाँ काम हराम है। अमली तौर पर मुकल्लिद के लिए कोई फ़र्क नहीं करता कि मुश्तहिद के तौज़ुल मसाइल में लिखा हुआ हो कि फ़लाँ काम हराम है या लिखा हो कि फ़लाँ काम जायज़ नहीं है, अमली तौर पर दोनों का एक ही मतलब है, वो ये कि मुकल्लिद को फ़लाँ काम अंजाम नहीं देना है। ठीक है, एहतियात वाजिब के माना आप जानते हैं, एहतियात आपके सामने पहले जिक्र हो चुका है। एहतियात वाजिब के माना क्या है? एहतियात वाजिब की सूरत में मुकल्लिद का क्या वजीफ़ा है, क्या ड्यूटी है, उसकी वही बताई जा चुकी है। अगर आप में से किसी के जहन में हो कि एहतियात वाजिब किसको कहा जाता है वो बताएं, बयान करें, वरना मैं दोबारा रिपीट करूँ। यानी वहाँ पर फतवा नहीं है मुश्तहिद का, मुश्तहिद किसी फतवे तक नहीं पहुँच सका कि ये कहे कि हाँ मसलन यही हुक्म है, मसलन मौला इमाम ज़मान होते तो यही हुक्म देते। यकीनी तौर पर एक वाज़े फतवे तक नहीं पहुँच सका है, लेकिन उसको ये पता है कि इस काम पर जो मैं काम कह रहा हूँ अगर इस पर अमल किया जाएगा तो ज़िम्मेदारी अदा हो जाएगी। ये एहतियात है, और एहतियात वाजिब है, यानी ज़रूरी है कि इस एहतियात पर अमल करे, वरना अगर मैं अपने हाँ फल आलम की तरफ, आलम फल आलम, फल आलम यानी क्या? आलम यानी वो जिसकी तकलीद मेरा वजीफ़ा है कि फ़ला साहब मसलन आयतुल्लाह खामनाई आलम है, मसलन मैं कह रहा हूँ, सही है, आयतुल्लाह खामनाई ने किसी मसले के अंदर कहा कि एहतियात वाजिब की बिना पर फ़ला काम किया जाए। अब मेरे लिए ज़रूरी है या तो मैं आयतुल्लाह खामनाई के एहतियात का जिन्होंने हुक्म लगाया है मैं इस एहतियात के हुक्म पर अमल करूँ, मेरे ऊपर वाजिब है, या कि इसके ऊपर अमल ना करूँ, फल आलम की तरफ जाऊँ। फल आलम कौन है? मसलन आयतुल्लाह सिस्तानी बिलफर्ज, ठीक है, आयतुल्लाह सिस्तानी मसलन वहाँ पर बाकायदा फतवा दिया हुआ, मैं इनके इस फतवे पर भी अमल कर सकता हूँ। वाजे ये तकलीद से एक मसला, इन्होंने यहाँ पर एक तारीफ़ बयान की है, वो तकलीद से मुर्तबित नहीं है, इस्तिलाह खाली, इसको जान लें। तकलीद के बाब में जाहिल दो तरह का कहा जाता है इंसान, एक जाहिल जाहिल कासिर है, एक जाहिल जाहिल मुकस्सिर है। हमारे मुकस्सिर की इस्तिलाह एक और माना में इस्तेमाल होती है अकायद में, जो अहले बैत की फजीलत का इनकार करे जानबूझकर, जो सही फजीलत अहले बैत के लिए साबित हो। अगर कोई इंसान इस शख्स ये शख्स अहले बैत की इस मुसल्लम फजीलत को, जो कि अकली तौर पर मुहाल नहीं है, मुमकिन नहीं है, सही है और रिवायात में मसलन साबित रिवायत से साबित शुदा है, उसको अगर कोई शख्स आकर इनकार करे तो उसको मुकस्सिर कहा जाता है। मुकस्सिर यानी कोताही करने वाला, यानी अहले बैत के मकाम में कोताही करता है, अहले बैत के मकाम को घटाता है, इसको मुकस्सिर कहा जाता है। ये अकायद के बाब में कहा जाता है, अकायद में जब किसी को मुकस्सिर कहा जाएगा तो इसका मतलब ये होगा। मुकस्सिर के लुगवी माना जो हैं, डिक्शनरी मीनिंग जो हैं, वो ये कोताही करना, सही है। अकायद में भी अगर किसी को मुकस्सिर कहा जा रहा है तो वो इसी वजह से कहा जा रहा है कि वो अहले बैत की एक फजीलत को मानने का इनकार कर रहा है, उसको मानने के लिए जो कोशिश करनी चाहिए, जानने के लिए कोशिश करनी चाहिए, वो नहीं कर रहा, उसमें कोताही कर रहा है, उसके हिसाब से क्या कर रहा है, अहले बैत की तकसीर कर रहा है, अहले बैत के मकाम को मंजिलत को घटा रहा है। ये अकायद के अंदर है।
अहकाम के अंदर तकलीद के अंदर जाहिल दो तरह का है, कासिर मुकसर, ये जाहिल है, सही है, जाहिल दो तरह का है, कासिर और मुकसर। कासिर कौन है? कासिर वो है कि जानने की कोशिश कर सकता है, उसने कोशिश की भी है, जिन तरीक़ों से जानने की कोशिश कर सकता था उसने जानने की कोशिश की, उसके बावजूद हकीकी को जो हुक्म था, वाकई जो हुक्म था उस तक नहीं पहुंच सका, उस हुक्म की नस्बत क्या है? जाहिल है, ये जाहिल जाहिल है, कासिर है। एक और शख्स है, उसके घर में तौजुल मसाइल मौजूद है, मस्जिद के बराबर में घर है, मस्जिद में आलिम मौजूद है, कोई मसला पेश आता है तो बजाय इसके कि तौजुल मसाइल खोल के देखिए, बजाय इसके कि महल्ले के कि मस्जिद के आलिम से जाकर रुजू करें, उससे मसला पूछें, उसके बजाय घर में बैठे बैठे खुद ही मसला पेश आया, खुद ही मसले का हल तलाश किया, तलाश के बगैर खुद ही, इसमें मुझे ये करना चाहिए, और जब कोई पूछा कि भाई तुमने ये काम क्यों किया, मुझे थोड़ी पता असली हुक्म क्या था, अब तो जब असली हुक्म नहीं पता था कि तुम्हें क्या था तो तुम्हें जाकर मालूम करना चाहिए था, अब जब तुमने जाकर मालूम नहीं किया तो ना सिर्फ ये तुम जाहिल हो बल्कि तुम जाहिल मुकसर हो, क्योंकि तुम्हारे पास रास्ते मौजूद थे कि अपने जहल को इल्म में बदल सको, अपने इस हुक्म को जो तुम्हें नहीं मालूम है उसको मालूम कर सको, तुमने मालूम नहीं किया, तुमने खुद से कोताही की, जब खुद से कोताही की तो जाहिल मुकसर हो तुम, और जाहिल मुकसर ज़िम्मेदार अपने फेल का, यानी ये गुनाहगार है, परवरदिगार इससे इसके जाहिल होने का सवाल करेगा, इसको इकाब कर सकता है परवरदिगार कि तुम क्यों जाहिल रहे जबकि तुम इल्म हासिल कर सकते थे। ठीक है, क्या कह रहे हैं? नहीं, ऐसा नहीं है कि आजकल के ज़माने को जाहिल मुकसर ना हो, मुमकिन है कि हत्ता तकलीद के बाद में, अहकाम के बाद में लोग जाहिल मुकसर हों, मसलन मैंने आपके सामने थोड़ी देर पहले मिसाल पेश की, एक इंसान को मराजे और उलमा की नस्बत बदजन कर दिया गया, उसका फहम इस काबिल नहीं, उसकी अकल इस काबिल नहीं कि वो अपने लिए तशख़ीस दे सके कि मुझे गलत गाइड करने वाला सही गाइड कर रहा है, गलत गाइड कर रहा है, या मैं प्रोपेगेंडे का शिकार हो रहा हूँ। अहले बैत से मोहब्बत में मुखलिस है, मसलन मैं कहूँ हमारे यहाँ अगर कोई बच्चा प्राइमरी मिडिल तक भी अगर पढ़ा हुआ है तो एक हद तक चीज़ों को समझता है, लेकिन एक आम सादा सा इंसान जो कि गांव में रहता है मसलन, सही है, सादा सा इंसान है, दीन के मामले में बहुत शदीद है उसकी मोहब्बत अल्लाह से, अल्लाह के रसूल से, अहले बैत से, अहले बैत के ख़िलाफ़ वो कोई लफ्ज़ नहीं सुन सकता, उसको शुरू से ऐसे इस तरह के गांव अभी मौजूद हैं जहां पर उलमा नहीं पहुंच सकते हैं, नहीं पहुंच पाए, या उलमा एक तरफ 24 घंटे आलिम जाता है, कुछ घंटे उनके साथ होता है, ये मोबाइल हर वक्त उसके साथ है, मोबाइल में मुख्तलिफ पोस्टें बन बन कर आ रही हैं उलमा के ख़िलाफ़, उसमें नीचे क्या लिखा उसको थोड़ी पता कि ये रिवायत है या नहीं है, नीचे लिखा है इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, उलमा फ़ला फ़ला इस तरह के इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम, फ़ला फ़ला तरह उलमा पैगम्बर, ये उलमा इस तरह के होते हैं इमाम हुसैन, इमाम ज़मान, इमाम अस्करी, मुख्तलिफ़ उलमा आइम्मा के नाम से उलमा के ख़िलाफ़ बातें पहुँचाई जा रही हैं उसके पास। अब ये शख्स 24 घंटे जिस चीज़ से रबते में हुई है ये मिसगाइड कर रहा है, वो तशख़ीस ही दे सकता अपने लिए कि मैं मेरे लिए सही मालूमात कौन सी है, ये मुकसर नहीं है, ये कासर है। और हर एक के लिए, यानी अगर आपको माशरे में इस तरह के अफराद नज़र आते हैं तो कोशिश ये करें कि उनके लिए कोई ऐसा पहलू अगर अकली तौर पर दुरुस्त किया जा सकता है, बनाया जा सकता है कि कहा जाए कि ये शख्स जाहिल कासर है, तो उसको जाहिल कासर में शुमार करें, जाहिल मुकसर शुमार करके ख़ुद ज़बरदस्ती अपने और उसके दरमियान दुश्मनियाँ मत बढ़ाएँ, नफ़रतें मत बढ़ाएँ। मामूलन हमारे यहाँ जो लोग तकलीद करते हैं उन लोगों से कि जो तकलीद नहीं करते हैं उनके साथ दुश्मनी रखते हैं,
दुश्मनी का इजहार नहीं करते हो, दिल में कम से कम कदूरतें हैं, नफरतें हैं, उसकी वजह यही है। हम लोग दुश्मनी का शिकार होकर उसके साथ बजाय इसके कि उसकी हिदायत करते, हमने उसको और दूर कर दिया उलमा से और अपने आप से। यही मुकल्लिद और गैर मुकल्लिद क्या कर, सही है। तो इसमें जो मुनासिब तरीक़ाकार है वो ये कि मोमिनीन को आपस में साथ ज़्यादा से ज़्यादा मिलाकर रखा जाए और इस तरह की बातों पर इख्तलाफात इस हद तक लेकर ना जाएँ कि एक दूसरे के लिए नफरतें बढ़ें, बल्कि ज़रूरी यह है कि अहले बैत की नस्बत और अहले बैत के बाद उलमा की नस्बत लोगों को मुस्बत तालीम दी जाए। जो है क्या है, उसके लिए आपको कुछ बनावट करने की ज़रूरत नहीं है, कुछ चीज़ें बनाने की ज़रूरत नहीं है। जैसे कि रिवायात में आए, जैसे कि उलमा की सीरत है, सिर्फ वो बयान किया जाए वो काफ़ी। सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन वाले।